मुनीफ राज जी आपके फरमाइश पर एक प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि आप लोगों को भी किसी अन्य नाम का रिंगटोन या शायरी बनवाना है तो नाम लिखे, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए सुनाते हैं प्यारा सा रिंगटोन को। मुनीफ राज जी आप कहाँ हैं, आपका फ़ोन आया है, ध्यान दीजिए। अगर आप चाय पी रहे हैं तो चाय साइड में रख दें, पहले कॉल उठा लें। बहुत ही ज़रूरी कॉल आया है आपके नंबर पर। मुनीफ राज अगर सुन पा रहे हैं तो जल्दी करें, कॉल रिसीव कर लें, कॉल डिस्कनेक्ट होने के पहले। मुनीफ राज प्लीज़ पिक द कॉल।